हेलो संदीप भैया, कैसे हो? अच्छा, मैं सोच रहा था एक गेमिंग चैनल बनाने का सोच रहा हूँ, तो उसके लिए मुझे सीपीयू असेंबल करना है, तो आप थोड़ा सजेस्ट कीजिए ना, जिससे गेम सारे मक्खन चले। और असेंबल भी करना आप थोड़ा मैंने हेल्प कर दीजिए, ताकि अच्छा रहेगा, क्योंकि मुझे उतना आइडिया नहीं है और आपको अच्छा आइडिया मेरे को पता है। तो सुना आपने गरीब भाई का हुक्म, अब कहा है तो करना पड़ेगा, नहीं तो कहीं रोस्टिंग ना कर दें हमारी। वैसे मैंने गरीब भाई को सारी की सारी स्पेसिफिकेशन भेज दी हैं कि उनको अपने नए मशीन में क्या क्या लगाना चाहिए, लेकिन आपको और उनको असेंबली सिखाने के लिए कि कंप्यूटर की असेंबली कैसे होती है, मैं जाऊँगा अभी कैनेडा कंप्यूटर्स और यहाँ से बाय करेंगे हम एक केस। मैं सोच रहा हूँ थर्मलटेक का व्यू 71, बहुत अच्छा लगता है मुझको ये केस। और उसके बाद जो मेरे पुराने कंपोनेंट्स हैं उनको यूज़ करके मैं आपको सिखाऊंगा कि एक कंप्यूटर असेंबली कैसे होती है। तो अब चलते हैं कैनेडा कंप्यूटर्स और बाय करते हैं थर्मलटेक व्यू 71। और यहाँ पर इस बिल्ड को और अच्छा बनाने के लिए मैं ख़रीद रहा हूँ ये LL120 के कुछ फ़ैन्स, 3 ये हैं और इसके अलावा 6 फ़ैन्स और, ताकि जो लुक आए बहुत अच्छा है। और राइट, तो पेमेंट पूरी, अब चलते हैं मेरे घर और करते हैं बिल्ड स्टार्ट। ऑलराइट, तो मैं घर पहुंच गया हूं और यहाँ पर हम ये पीसी असेंबल करेंगे। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक बात बोलना चाहता हूँ, जब भी आप पीसी खुद से असेंबल करें तो कुछ बातों का ध्यान दें। जैसे कि या तो आप जो मदरबोर्ड लेना है आपको वो पहले डिसाइड कर लें कि कौन सा मदरबोर्ड है, या फिर प्रोसेसर। क्यों, उसका रीज़न बोलता हूँ। हम यहाँ पे यूज करेंगे Asus का X99 Pro USB 3.1 मदरबोर्ड, और ये जो मदरबोर्ड है ये है LGA 2011 सॉकेट का मदरबोर्ड। कहने का मतलब है कि इसमें एक स्पेसिफिक टाइप का CPU ही फिट होगा। या फिर अगर आपको CPU या फिर प्रोसेसर कोई पसंद है तो आप देखें कि उसका सॉकेट क्या है और उसके हिसाब से मदरबोर्ड को खरीदें। अब अगर मैं इसमें चाहूँ कि इसमें AMD AM3 Plus फिट हो जाए, नहीं होगा। इवन इसमें इंटेल का 1151 प्रोसेसर फिट नहीं होगा। तो पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा अपने मदरबोर्ड या प्रोसेसर के ऊपर, और उसके बेस में फिर दूसरा लेना पड़ेगा। तो मुझे ये जो Asus का मदरबोर्ड है बहुत पसंद आया, और ये है 2011 LGA सॉकेट का। तो इसके हिसाब से फिर मैंने प्रोसेसर डिसाइड किया, और यहाँ पर हम यूज करेंगे i7-5930K प्रोसेसर। और ये जब दोनों चीज़ें डिसाइड हो जाती हैं उसके बाद आप डिसाइड करते हैं अपनी रैम या फिर मेमोरी को। अब ये जो मदरबोर्ड है ये क्वाड चैनल मदरबोर्ड है, मतलब ये क्वाड चैनल कॉन्फ़िगरेशन में रैम को सपोर्ट करता है। तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर कॉर्सेयर की वेंजेंस LPX रैम खरीदी, जो कि एक क्वाड चैनल रैम, मतलब इसमें मेमोरी मॉड्यूल जो आएंगे वो 4 आएंगे एक किट में। और कौन सी रैम आपके मदरबोर्ड के संग कंपैटिबल है, इसको देखने के बेस्ट तरीका है या तो आपकी यूजर मैनुअल या फिर मैन्युफैक्चरर की वेबसाइट। इस केस में Asus की वेबसाइट मुझको बता देगी कि इस मदरबोर्ड के संग कौन कौन सी रैम कंपैटिबल है। यहाँ पे एक बात याद रखिएगा कि ज्यादातर अगर कोई सिस्टम बिल्ड फेल होती है तो मेमोरी इनकम्पैटिबिलिटी के वजह से होती हैं। तो अब आप समझ गए हैं कि आपको कैसे प्रोसेसर लेना है, कैसे मदरबोर्ड लेना है, और फिर कैसे अपनी रैम या मेमोरी लेनी है। तो ये तो कोई इनिशियल बात। अब करते हैं कुछ प्रैक्टिकल। तो सबसे पहले हम मदरबोर्ड में रैम और प्रोसेसर को इंस्टॉल करेंगे। वो इंस्टॉल करने के बाद हम अपने मदरबोर्ड को अपने कैबिनेट या केस में इंस्टॉल करेंगे, और उसके बाद आप अपने मदरबोर्ड में ग्राफिक्स कार्ड या फिर कोई भी एड ऑन कार्ड्स इंस्टॉल कर सकते हैं, अपनी हार्ड ड्राइव और SSD इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर सबको पावर से कनेक्ट करके बाद में उसमें OS इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अब करते हैं पीसी असेंबली स्टार्ट, पर उससे पहले देख लेते हैं कि इस बिल्ड में हम कौन कौन से कंपोनेंट्स को यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे Asus X99 Pro USB 3.1 मदरबोर्ड, Intel i7-5930K 3.5 GHz प्रोसेसर, Seagate की 4 TB की हार्ड डिस्क डेटा स्टोरेज के लिए, Samsung A150 EVO 500 GB की 2 SSDs, Entech HCP Platinum 1300 watt मॉड्यूलर पावर सप्लाई, Deepcool का CPU कूलर, Asus GeForce GTX 12 GB Titan X ग्राफिक्स कार्ड, Corsair Vengeance LPX 64 GB क्वाड चैनल रैम, Corsair की RGB LED स्ट्रिप और फैंस। और ये फैंस रिप्लेस करेंगे इस केस के साथ आए हुए फैंस को, क्योंकि मुझे Corsair के फैंस ज्यादा पसंद हैं। और इन सारे कंपोनेंट्स को होस्ट करेगा थर्मलटेक का View 71 RGB एडिशन कैबिनेट। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप पहली बार इस पीसी को बिल्ड कर रहे हैं या आपको नहीं मालूम कि कैसे करना है, तो यहाँ पर एक स्टैटिक फ्री रिस्पैंड और स्टैटिक फ्री मैट आता है, जो कि आपकी बॉडी का स्टैटिक को आपके कंपोनेंट्स में जाने से बचाता है। तो आप उसको प्लीज़ खरीद के वेयर कर लीजिए, अपने हाथ में पहन लीजिए और स्टैटिक मैट पे अपने मदरबोर्ड को रखिए। मैंने बहुत बार पीसी बिल्ड किया तो मुझको मालूम है कि कहाँ पे नहीं छूना है, लेकिन स्टैटिक रिस्पैंड और स्टैटिक मैट मैं आपको सजेस्ट करता हूँ। तो सबसे पहले हम इंस्टॉल करेंगे प्रोसेसर। प्रोसेसर इंस्टॉल करना बहुत आसान है। आप जो भी आपका CPU का सॉकेट है आप उसको खोलेंगे ऐसे करके, और अगर आप देखें यहाँ पे एक एरो है, मैं आपको पास दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर ये एरो है और जो आपका प्रोसेसर है उसमें भी एक एरो बना हुआ है। ये बहुत सिंपल है, आप इन दोनों को अलाइन कर दीजिए ऐसे। तो यहाँ पर ये एरो और ये एरो, बस इतना ही। और फिर आप जो भी सीपीयू का सॉकेट है आप उसको बंद कर दीजिए। दैट्स इट। आपका जो सीपीयू है वो इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद हमें इंस्टॉल करनी पड़ती है रैम। और जैसे कि आपको मालूम है मैं यहाँ पर क्वाड चैनल की रैम यूज कर रहा हूँ। और क्वाड चैनल का मतलब है कि आप जो भी इस किट में रैम आई है उनको पहले इंस्टॉल करेंगे लाइट कलर्ड सॉकेट में। तो यहाँ पे 2 कलर के सॉकेट हैं, एक है ग्रे और एक है ब्लैक। तो पहले हम जो हमारी पहली मेमोरी किट है उसको हम सारे ग्रे में इंस्टॉल कर देंगे। तो यहाँ पे 1, 2, 3 और 4 ग्रे हैं। उसके बाद जो दूसरी किट है इसको मैं फिर सारे के सारे ब्लैक में इंस्टॉल करूँगा। और अगर आपके पास क्वाड चैनल नहीं है, डुअल चैनल है, तो आप डुअल चैनल रैम ही लीजिए और उनको इंस्टॉल करिए लाइट कलर स्लॉट्स में। बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंस्टॉल करने का तरीका बहुत सिंपल है। अगर आप देखें तो सबसे पहले जो कट है यहाँ पर आप इसको अलाइन कर लेंगे इसके साथ और फिर इंस्टॉल ऐसे करके बाकी रैम्स को भी इंस्टॉल कर लेंगे। मेक श्योर करिएगा जब आप इंस्टॉल कर रहे हैं तो जो साइड का लैच है वो क्लिक हो और जो आपकी रैम है वो सिक्योर हो, वरना आपको रैम दोबारा से इंस्टॉल करनी पड़ेगी। अब यहाँ पर अगर आपके सीपीयू के संग एक सीपीयू हीट सिंक आया है या फिर आपने बाहर से कोई छोटा वाला ऐसे सीपीयू हीट सिंक खरीदा है तो आप उसको यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि अगर ये देखा जाए तो डीप कूल का हीट सिंक है, पर मैं यहाँ पर ये या फिर जो इसके साथ आया वो यूज नहीं करूंगा। मैंने यहाँ पे स्पेशल वाटर कूल हीट सिंक मंगाया है जो कि है डीप कूल का कैप्टन 240 RGB हीट सिंक वाटर कूलर जो भी आप कह सकते हैं। और यहाँ पर ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप थर्ड पार्टी या बाहर से हीट सिंक को ले रहे हैं या वाटर कूलर को ले रहे हैं ऐसे अपने सीपीयू के लिए, तो मेक श्योर करिएगा कि वो आपके सॉकेट के लिए, आपके मदरबोर्ड या प्रोसेसर के सॉकेट के लिए बना हुआ है। जैसे कि ये LGA 2011 सॉकेट को सपोर्ट करता है, अदरवाइज आपका जो मनी है, पैसा है, बेकार चले जाएगा। छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की टिप है। तो मैं अपने इस वाटर कूल्ड हीट सिंक को बाद में इंस्टॉल करूंगा जब मैं अपने मदरबोर्ड को अपने कैबिनेट में फिट कर दूंगा, वो मैं दिखाऊंगा आपको। तो अब अच्छा टाइम है जब आप अपने कैबिनेट में कुछ चीजें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, जैसे कि ये IO प्लेट को इंस्टॉल करना। ये हर एक मदरबोर्ड के साथ आती है और ये जो पीछे से कटआउट्स हैं ये आपके जो मदरबोर्ड के पोर्ट्स हैं उसके हिसाब से कटआउट्स हैं। तो अब हम इसको इंस्टॉल करते हैं अपने कैबिनेट में ताकि सारे के सारे पोर्ट्स जो मदरबोर्ड के पीछे हैं वो एक्सेसिबल हो। और यहाँ पर याद रखने वाली बात यह है कि जो ऑडियो के पोर्ट्स होते हैं ज्यादातर नीचे की तरफ आते हैं, इसलिए बता रहा हूँ कहीं आप इसको उल्टा ना लगा दें। ठीक है, इसको लगाते हैं अब। तो यहाँ पर मैंने अपने कैबिनेट का डोर खोला और ये जो ब्रैकेट है तो यहाँ पर लगेगा और इसको लगाना बहुत सिंपल है। इसको मैं जस्ट यहाँ से ऐसे पुश करता हूँ तो दैट्स इट। अभी हमारी IO प्लेट इंस्टॉल हो गई है। और अगर आपको लगता है कि आपकी IO प्लेट इंस्टॉल नहीं हुई तो आप पीछे से थोड़ा सा पुश कर सकते हैं उसको, और ये हमको मदरबोर्ड इंस्टॉल करने से पहले इंस्टॉल करनी पड़ती है। और अब हम इसमें मदरबोर्ड इंस्टॉल करेंगे तो इसके लिए मैं अपने चेसी को ले डाउन करूँगा। तो अब अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कुछ स्क्रूज रेज्ड हैं और इन्हीं पर हमारा जो मदरबोर्ड है वो बैठेगा और उसके बाद हम उसको स्क्रू से टाइट करेंगे। और जो हमारी IO प्लेट की साइड है जो ये है उसको ऐसे अलाइन कर देंगे और उसके बाद जहाँ भी हमारे स्क्रूज हैं उसको फिर हम स्क्रू कर देंगे। बहुत सिंपल है, पर मेक श्योर करिएगा कि आप इस सबको अलाइन कर रहे हैं। मतलब जो भी आपका ये पोर्ट्स है पीछे, ये आपकी जो IO प्लेट है इसके साथ अलाइन होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं करता हूँ उसको स्क्रू। आप चाहें तो स्क्रू ड्राइवर यूज़ कर सकते हैं, वैसे स्क्रू ड्राइवर ही यूज़ करना चाहिए, पर थोड़ा वीडियो जल्दी बनाना है इसके लिए मैं ये ड्रिल यूज़ कर रहा हूँ। बहुत ही सावधानी से मैं यहाँ पे काम करूँगा, नहीं तो मैं अपने इस पूरे चीज़ को रप्चर कर सकता हूँ, ख़राब कर सकता हूँ। अब इस केस के साथ ये पार्ट आया है जिसमें आप अपने ग्राफिक्स कार्ड को इंस्टॉल कर सकते हैं, पर मुझे नहीं चाहिए अभी। मैं इसको इंस्टॉल कर दूंगा, उसके बाद अपनी पावर सप्लाई को इंस्टॉल करूंगा यहाँ पर। तो अब यहाँ पर मैं जो भी छोटी मोटी केबल्स हैं, चाहे वो फ़ैन की हों या फिर HD ऑडियो की हों, वो कनेक्ट कर लूँगा ताकि मुझे जो बड़ा कंपोनेंट है ग्राफिक्स कार्ड उसको इंस्टॉल करने में कोई परेशानी ना हो और ना ही फिर इन छोटी केबल्स को इंस्टॉल करने में हो परेशानी बाद में। तो अब मैं इसको फ्लिप करता हूँ अपनी चेसी को और उसके बाद सारी की सारी केबल्स को हम इंस्टॉल कर देते हैं। तो मैं करूँगा जो भी ऑडियो केबल्स आ रही हैं जो कि फ्रंट पैनल में जाएंगी वो मैं यहाँ से लेकर आऊँगा और यहाँ जो पोर्ट्स हैं इन पर कनेक्ट करूँगा। तो ये वो केबल्स हैं और हर एक मदरबोर्ड में इनके पिन्स होती हैं। तो मैं इंस्टॉल करूँगा CPU हीट सिंक और इसका रेडिएटर। तो सबसे पहले रेडिएटर को इंस्टॉल करेंगे ताकि ये आसानी से फिट हो जाए ऊपर, और बाद में ये इंस्टॉल करना बहुत सिंपल है। और
परफेक्ट, तो हीट सिंक भी हो गया इंस्टॉल, केबल मैनेजमेंट बाद में कर लेंगे। अब हम हार्ड डिस्क का SSD इंस्टॉल कर लेते हैं। सेटा केबल्स के बाद अब बारी आती है पावर केबल्स की। तो अब जितनी भी पावर केबल अटैच करनी है वो करेंगे, चाहे वो हार्ड डिस्क की हो, मदरबोर्ड की हो, CPU की हो। अगेन CPU मदरबोर्ड की दोनों मदरबोर्ड में अटैच होंगी। उसके बाद हम अपना ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल करेंगे और बाकी जो भी केबल्स बची हैं फैन कंट्रोलर वो इंस्टॉल करेंगे और बस सिस्टम को पावर ऑन करेंगे। ऑलराइट, तो पीसी बिल्ड कंप्लीट। अब इसको करते हैं बूट और देखते हैं कैसा दिखता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपने आज की वीडियो से सीखा होगा कि आप अपना पीसी कैसे खुद से बिल्ड कर सकते हैं और क्या क्या बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है पीसी बिल्ड करने से पहले और पीसी बिल्ड करने के वक्त। तो अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करिए और ज़्यादा पसंद आ गया हो तो शेयर करिए दोस्तों के साथ। और अगर आज आपका पहला दिन है इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करिए। और हाँ, गरीब उर्फ कुणाल भाई, बहुत बहुत थैंक्स कि आपने मुझसे पूछा ये सब और मुझे इस लायक समझा आपने। और मैं आशा करता हूँ कि जो आपका नया कंप्यूटर होगा वो बहुत अच्छा काम करेगा और ऐसा ही दिखेगा वो, क्योंकि जो चैसी मैंने आपको रिकमेंड की है वो ऐसी ही है। तो अब मैं चलता हूँ, हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर एंड बी सेफ।